फ्रेंड, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। और आज हम करने वाले हैं अपने कीबोर्ड को रिपेयर। कीबोर्ड में क्या होता है, कुछ कीज़ वगैरह निकल जाती है, बच्चे शरारती होते हैं, घर पे होते हैं तो वो पेंसिल से निकाल दिया, किसी चीज़ से निकाल दिया। तो आज उसको रिपेयर करेंगे। कीज़ वगैरह का कैसे हम घर पे बैठ के आप ठीक कर सकते हो, तो उसको आज रिजॉल्व करते हैं। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलना। और कुछ टेक्निकल इशू की वजह से मेरे को नाम चेंज करना पड़ा। तो एक पुराना कीबोर्ड है जिसमें आपको मैं कीज़ वगैरह निकाल के दिखाता हूँ, तो निकालते कैसे हैं। सबसे पहले तो इसको आपको हल्का सा इस साइड में पुश करना है, और ये एक इस साइड में। तो ये की हमारी आराम से बाहर आ गई, इसका लॉक अंदर ही है। ठीक है। अगर आपकी इस टाइप से कीज़ निकल जाती है तो आपको सीधा सिंपल इसी वाई जैसे आप ये देख पा रहे होंगे कि इसमें ये वाले लॉक इसमें फिट है। अगर ये लॉक निकल जाते हैं तो उसका अलग प्रोसेस है। अगर ऐसे ही निकलता है तो सिंपल इसको आपको ऐसे रखना है और इसके ऊपर रख के प्रेस कर देना है पूरी ताकत से। ठीक है, तो ये फिट हो जाएगी। तो हम एक और दूसरी कीज़ निकालते हैं। अब निकालते हैं एल। ठीक है, अब इसको पूरे ही निकाल देते हैं, ये अलग और ये वाला को भी निकाल देते हैं। तो सपोज करो इस टाइप से आपकी कीज़ हो गई, तो उसमें क्या करना है आपको ये छोटे छोटे दो लोग दिख रहे होंगे, एक इस साइड है और इसमें ये फिट हो जाता है अंदर की साइड में, देख पा रहे होंगे। तो नॉर्मली सारे कीबोर्ड में इस टाइप का निकलता है, किसी में अलग होता है थोड़ा सा, बाकी लोग सारे एग्जैक्ट होते हैं। तो इसको फिट कर दिया, ये देखो आपस में ये दोनों फिट हो गए। इस टाइप से कीज़ उठी रहती है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले इस कीज़ को इसके अंदर इंसर्ट करके फिर फिट करना, और उसके बाद ऊपर से ये लगाना है। तो ये देखेंगे ये भी फिट हो गया बिल्कुल आराम से। अब इसके ऊपर से इस कीज़ को फिट करना है, बस ये देखिए फिट इज़ ओके। तो आपको अभी इस वर्किंग कीबोर्ड में आपको मैं दिखाता हूँ। वर्किंग कीबोर्ड मेरे पास चल रहा है, तो ये आप देख सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, मैं के वाले बटन को दबा रहा हूँ और ये चल रहा है। तो आज इस के वाले को बटन को निकालते हैं और दोबारा से लगाते हैं वर्किंग कीबोर्ड में, कि ये ना लगे कि ख़राब कीबोर्ड में करके दिखा दिया। तो चलिए इसको निकालते हैं फिर दिखाते हैं। तो इसके निकालते हैं। इसको निकालने के लिए आप सपोज करिए कि बच्चे घर में पेन लेके बैठे हैं और इस टाइप से उखाड़ दिया कीबोर्ड की कीज़, तो ये आ गई आपकी बाहर। ठीक है, सेम यही प्रोसेस, ये लॉक आपको दिख रहा होगा अंदर लगा हुआ। इसको निकालते हैं और फिर इसको इंसर्ट करते हैं। ज़्यादातर केसों में ये निकलती नहीं है कि, लेकिन फिर भी मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये निकल गई कीज़। ठीक है, इसको सेम वही प्रोसेस दोबारा से इसमें फिट करना है। पॉज कर दिया। तो जो बड़ी साइड है वो ये कॉर्नर होते हैं, और ये छोटी साइड होती है ये वाला, तो वो ये नीचे वाला कॉर्नर होता है। तो इसको फिट करते हैं। तो इस हिसाब से ये पहले इधर बड़े वाले लॉक लगाने, और ये फिर डंडी वाले लॉक इस साइड में। या आप इस टाइप से भी करके लगा सकते हैं। पहले ये फिट हो गए और फिर ये वाले, थोड़ा सा प्रेस करना पड़ता है, फिर ये फिट हो गए। और फिट होने के बाद सेम कीज़ को वापस ऐसे ही। तो आपको किधर गया, तो आप देख सकते हैं के वाला बटन प्रेस कर रहा हूँ और काम भी कर रहा है।
मिनट इसको नीचे ले आते हैं, जैसे कि यहाँ कर्सर रखा। ओके, तो इस हिसाब से आप घर बैठ के अपनी कीज़ को रिपेयर कर सकते हैं। अगर की किसी की निकल गई या नहीं मिल पा रही है तो आप किसी भी नियर बाय वर्किंग स्टेशन, जैसे यहाँ पे लैपटॉप वगैरह रिपेयर होते होंगे, तो उनसे कीज़ लेके वो लगा भी सकते हो। अगर आप उनसे भी लगवा दो तो 50 रुपीज़ के आसपास वो पे करना होगा, वो कीज़ आपको लगा के दे देंगे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।